ये मैं बांकुर हॉस्पिटल के सामने यहाँ आई थी, तो इसको थोड़ा यहाँ का ट्राम जो फेमस है ट्राम वो देखना है। वो ट्राम में चलना है इसको, इसलिए हम यहाँ बैठे हैं। लेकिन ट्राम का अभी तक कोई आता पता नहीं है, जो कलकत्ता का फेमस है, तो उसी का इंतज़ार करते हैं, देखते हैं आता है कि नहीं। गाइस ये देखिए ट्राम कलकत्ता का एक समय का बहुत फेमस हुआ करता था, और अभी बहुत ही कम चलता है, बिल्कुल कम। पहले हर जगह पे चलता था, अभी नहीं चलता है। पहले हर जगह जाता था, अभी बालीगंज जैसा मैं बीच में गई थी, वहाँ तक ही लास्ट जाता है, अब नहीं जाता है। पहले जैसा चलता ही नहीं है, बहुत कम चलता है, 10-12 गो आदमी होता है। ये देखिए विमल केसरी यहाँ पर भी। अच्छा, नहीं जाता है, पहले जैसा चलता ही नहीं। तो पहले शान हुआ करता था कलकत्ता का, कलकत्ता का ट्राम। चालू हो गया, अभी चलते हैं, देखते हैं। कर रहा है, अभी चलना है, पता नहीं चल गया। अभी 1 घंटा वेट कर करके अब चला, अब चलने लगा है थोड़ा थोड़ा। अब स्टार्ट हुआ है, अभी चलना स्टार्ट हुआ है। इतना मुश्किल से, इतना मुश्किल से अब जाके चालू हुआ है। स्टार्ट हुआ है। ये यहाँ का मेट्रो है, सबसे पहला मेट्रो। वो क्या कहते हैं, उत्तम कुमार मेट्रो स्टेशन।